हेलो दोस्तों, ये डाटसो सेरियन 2004 मॉडल है। इसका कंप्लेंट ये है कि इसका इंजन घूमता है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। जाओ सेल्फ मारो। ये हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि इसमें क्या सबसे पहले क्या चेक करना चाहिए। बस स्विच ऑन करो। इधर आओ, इधर आओ। अभी सबसे पहले इग्निशन कॉइल के अंदर मेन इलेक्ट्रिक चेक करना चाहिए, और दूसरा मीटर के अंदर देखते हैं कि इंजन का लाइट आता है कि नहीं आता है। तो इसका इंजन का लाइट नहीं है, स्विच ऑन है लेकिन इंजन का लाइट नहीं है। ये यहाँ पे इंजन का लाइट आता है, इसमें इंजन का लाइट नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले पूरे फ्यूज़ चेक करेंगे। अगर कोई मसला मिल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर इसके जहाँ पे भी रिले लगे हैं इसको खोल के पूरा चेक करेंगे। ये हमारे 17 ही है। तो अभी इसका ये फ्यूज़ है बैटरी के साथ, इसको चेक करते हैं। इसमें इंजन का लाइट नहीं है, तो सबसे पहले फ्यूज़ को चेक करना चाहिए। तो यहाँ के ऊपर तो फ्यूज़ पूरा सही है। जो फ्यूज़ एक तरफ ऑन होता है दूसरी तरफ ऑन नहीं होता है, वो फ्यूज़ ख़राब है। जो दोनों तरफ लाइट ऑन नहीं होता है तो वो लाइट का फ्यूज़ होता है, वो इसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। इग्निशन कॉइल में करंट चेक करो। अब इसका एक कॉइल के ग्रिप निकाल के इसमें मेन इलेक्ट्रिक चेक करते हैं। आ रहा है? ओके। अभी इंजेक्टर के अंदर मेन इलेक्ट्रिक चेक करो। सबसे पहले दो चीज़ों के अंदर मेन इलेक्ट्रिक चेक करना चाहिए। तो इंजेक्टर में पॉजिटिव नहीं आ रहा है, तो अभी अंदर के फ्यूज़ चेक करते हैं। इसको फिक्स करो, इंजेक्टर ग्रिप को फिक्स करो। इग्निशन कॉइल में मेन करंट इलेक्ट्रिक आ रहा है और इंजेक्टर में नहीं आ रहा है। तो इंजन के अंदर जो फ्यूज़ थे उसको चेक किया। अभी यहाँ जो फ्यूज़ है स्टीयरिंग के नीचे, अभी इसको चेक करते हैं। टेस्टर लेकर आओ। नेगेटिव लगाया, तो फ्यूज़ सबसे पहले चेक करना चाहिए। फ्यूज़ बिल्कुल सही है। अभी आते हैं रिले के बारे में, रिले के इंफॉर्मेशन के बारे में। ये जो है फ्लैशर है इंडिकेटर का, और इसके नीचे जो ग्रीन वाला रिले है, ये ग्रे रंग का रिले जो है, ये ग्रीन बहुत मुश्किल लोकेशन है।
ये रिले ग्रीन के नीचे, ये EFI का रिले है। अब इसको चेंज करके देखते हैं। रिले को खोलो। हाँ, वो ये ग्रीन रिले के नीचे बिल्कुल जो रिले है ग्रे रंग का, उसको खोलो, उसको टेस्ट करते हैं। ये ग्रीन रिले नहीं है? हाँ, इसका नीचे वाला। हाँ, इसका नीचे वाला रिले खोलो। तो इसका जो EFI का रिले है यहाँ पे है। इसका इंजन का लाइट नहीं है, इसमें कोई मेन इलेक्ट्रिक का प्रॉब्लम है, कोई रिले का प्रॉब्लम है। आराम आराम से खोलो, ये थोड़ा मुश्किल से निकलता है। तो अभी रिले को निकाल दिया। इसकी जगह ये EFI का रिले है, इसकी जगह ये ब्लैक कलर का रिले फिक्स करते हैं। इसका जो प्रॉब्लम था सिर्फ रिले में था, रिले को चेंज किया, अभी सही हो गया। ये इंडिकेटर का रिले है और इंडिकेटर के नीचे ग्रीन फिर ब्लैक रिले, ये EFI का है। और इसके नीचे जो है फ्यूल पंप का है। वो कॉइल का वायर नहीं लगाया, गाड़ी मिसिंग कर रहा है, चेक करो। तो टेस्टिंग के लिए निकाला था ना, ये लगाओ। ओके, अभी कवर बोर्ड पूरा फिक्स करो। तो दोस्तों ये रिले है, 2 रिले उसका चेंज किया। एक तो हॉर्न डायरेक्ट था, ये देखो कैसा ख़राब है। हॉर्न में भी मसला था, वो नहीं चल रहा था, कभी कभी डायरेक्ट होता था। ये स्टार्टिंग का है, अंदर से कैसा ख़राब है। वीडियो देखने का शुक्रिया, थैंक यू।